आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी चिकन पॉकेट्स की रेसिपी जो है लेबनीज चिकन पॉकेट्स या फिर आप इसे चीजी गार्लिक चिकन पॉकेट्स भी कह सकते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन पर 2 बड़े चम्मच तेल डाल लेते हैं। 10 से 12 लहसुन की कलियां डालकर इसे मीडियम फ्लेम पर हमें फ्राई कर लेना है। लगातार चलाते हुए इसे फ्राई करेंगे। जैसे ही लहसुन का कलर सुनहरा हो जाए हम तेल ड्रेन करके लहसुन को निकाल लेते हैं। निकाल कर लहसुन को अब ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और साथ ही इसके 2 छोटे साइज के उबले हुए आलू डाल लेते हैं। 1 छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स डालते हैं। नमक थोड़ा सा डालते हैं। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते डालते हैं। ढक्कन लगाकर इसे ग्राइंड कर लेंगे और इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेते हैं। ये लहसुन और आलू का पेस्ट हम साइड पर रखेंगे। अब जो ये तेल है जिसमें हमने लहसुन को फ्राई किया हुआ था, इसमें हमें डाल लेना है 1 बड़ा चम्मच बटर। बटर जैसे ही मेल्ट हो जाए हम डालेंगे इसमें 1 बड़ा चम्मच बारीक चॉप किया हुआ लहसुन, साथ ही आधा चम्मच चॉप की हुई हरी मिर्च डाल लेंगे। लहसुन और मिर्च को चलाते हुए हम पका लेते हैं। अब 1 पाव चिकन डालना है। इसमें बोनलेस चिकन है, इसके मैंने छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं। चिकन के साथ अदरक लहसुन का पेस्ट आधा चम्मच डाल लेते हैं। फ्लेम को हाई करेंगे और हाई फ्लेम पर चिकन को हमें भून लेना है। अब आधा कप के बराबर हरे धनिया की डंडियां डाल लेते हैं बारीक चॉप की हुई। मिक्स कर लेते हैं इसे। नमक भी अपनी टेस्ट के हिसाब से डालकर मिक्स कर लेंगे। ढक्कन लगाएंगे और 10 मिनट के लिए चिकन को हम एकदम लो फ्लेम पर पक जाने देते हैं। ढक्कन हटाने के बाद चिकन में अगर पानी रहे तो आप फ्लेम को हाई कर लीजिए और हाई फ्लेम पर चिकन को पका लीजिए पानी सूखने तक। अब फ्लेम को हमें बंद कर देना है और लहसुन आलू का पेस्ट यहाँ पर डाल लेना है। साथ ही हम थोड़े से बारीक चॉप किए हुए हरी प्याज के पत्ते डाल लेंगे। इसे अच्छी तरह से चिकन के साथ मिक्स कर लेते हैं। अब ये चिकन के मिक्सचर को हम ठंडा हो जाने देते हैं। जैसे ही ये ठंडा हो जाए हम इसमें आधा कप डाल लेंगे मोज़रेला चीज। मोज़रेला चीज की जगह पर आप चाहें तो प्रोसेस चीज भी डाल सकते हैं। मिक्स करना है चीज को चिकन के साथ। चिकन पॉकेट्स के लिए ये फिलिंग बनकर रेडी हो गई है। अब हमें चिकन पॉकेट्स बनाना है, जिसके लिए ये समोसा पट्टी हमें लेना है। इस पर बीच में हम थोड़ा सा मैदे का पेस्ट लगा लेते हैं और फिर दूसरी पट्टी से इसे क्रॉस कर देंगे। इस तरह से ये दूसरी पट्टी यहाँ पर रख देते हैं। चिकन की जो फिलिंग हमने बनाई है यहाँ पर इसे डाल लेना है। बहुत ज्यादा फिलिंग हम नहीं डालेंगे, बस 1 बड़ा चम्मच फिलिंग डालेंगे और इसे इस तरह से हम फैला लेते हैं। अब एक साइड जो है यहाँ का, इसे हम चिकन की फिलिंग पर कवर कर देंगे। बाकी ये जो 3 हिस्से हैं इस पर हम मैदे का पेस्ट लगा लेते हैं इस तरह से। अब एक साइड को इस तरह से हमें फोल्ड करते जाना है। इसे फोल्ड करके अच्छी तरह से दबा लेंगे ताकि चिकन की फिलिंग बाहर ना आए। ये तीसरा वाला फोल्ड मैंने कर लिया और लास्ट वाला ये चौथा फोल्ड करके हम हाथों से इसे इस तरह से दबा लेंगे। चिकन के पॉकेट्स को भी हम साइड से दबाते हुए अच्छी तरह से सील कर लेते हैं। इस तरह से हम ये सारे चिकन के पॉकेट्स बना लेंगे। आप चाहें तो ये चिकन के पॉकेट्स को हफ्ते या 2 हफ्ते के लिए फ्रीजर में स्टोर भी करके रख सकते हैं। जब इन्हें हमें फ्राई करना हो तो मीडियम टू हाई फ्लेम पर तेल को गर्म कर लेंगे और ये चिकन के पॉकेट्स डालकर क्रिस्पी गोल्डन फ्राई कर लेते हैं। एक तरफ से पलट कर भी इसे फ्राई कर लेते हैं। अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए चिकन पॉकेट्स के ऊपर, तब हम तेल ड्रेन करके ये चिकन के पॉकेट्स निकाल लेते हैं। लेबनीज चिकन पॉकेट्स या चीजी गार्लिक चिकन पॉकेट्स बनकर रेडी हो गए हैं। क्रिस्पी बाहर से और अंदर से नर्म मुलायम गार्लिक के फ्लेवर से भरे हुए एकदम चीजी चिकन पॉकेट्स बनते हैं। ये आप ये क्रिस्पी चिकन पॉकेट्स को हरी चटनी, मेयोनीज या फिर टोमेटो सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं।